तेरे शरीर में इतना खून नहीं होगा जितना रवि कुमार एक बार में मुंह देता है। उस रील के बदले मुझे ये हार चाहिए। ये हार मोहम्मद शेख के कैसल में दुनिया की सबसे हाई टेक सिक्योरिटी के अंडर में रखा हुआ है। मुझे ये हार ला कर दो या फिर उस रील को भूल जाओ।